बर्तमान यही देखु आज माछ ये देखु बेंगफुला आ देखु जीवंता चिंगुड़ी सब पड़ी बर्तमान सांगे सांगे जाल झड़ा जाऊँगी ये देखो गोटे छोटिया कांदाटे पड़ी बाजिगले पूरा बिंधिब छोटिया किंतु बहुत विषार देखु बर्तमान मुझे झरिया चेष्टा कर बहुत कष्ट सांगे सांगे मुंड बुले दूची यहाँ एत खतरनाक आपण मैंने जान थे 24 घंटा पूरा बिंधा हुए एडिटा कांदा हेल्ले कौन थी 5-7 किलो 10 किलो एमती गोटा गोटा होता तेज छोटियाटा पड़ता आउरी किसी माछ अच्छी ये देखो बालीगड़ा तो ये ताज़ा फ्रेश माछ देखापी आम चैनल को शीघ्र सब्सक्राइब करूँ